नमस्कार, मैं हूं महक शर्मा और इस वक्त आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं हरियाणा के करनाल से। दोस्तों, आपको एक बहुत ही बड़ी जानकारी देना चाहेंगे कि 18 अक्टूबर 2021 इस डेट को या तो कहीं लिख के रख लीजिए या फिर इसको याद कर लीजिए, क्योंकि ये एक बहुत ही ज़रूरी डेट है अगर आप रेल यात्री हैं तो। क्योंकि 18 तारीख को यानी कि इस 18 अक्टूबर को किसानों ने फिर से एक बड़ा आह्वान कर दिया है, एक कॉल कर दी है कि हम रेल रोको आंदोलन करेंगे। ये जो आप देख रहे हैं इस वक्त पटरी पर एक ट्रेन चलती हुई आपको नजर आ रही है। दिल्ली की तरफ से ये ट्रेन अंबाला जा रही है, लेकिन सोमवार को 18 तारीख सोमवार को आपको रेलवे स्टेशन पर कोई भी ट्रेन जाती हुई नजर नहीं आएगी। आप देख सकते हैं पश्चिम एक्सप्रेस है जो कि दिल्ली से अमृतसर की तरफ जाती है। और सबसे बड़ी बात जो हमने जानकारी जुटाई है वो जानकारी ये है कि सोमवार को यानी कि 18 तारीख को अगर हम करनाल से अंबाला की बात करें तो 19 ट्रेनें ऐसी हैं जो करनाल से अंबाला की तरफ जाती हैं, और करनाल से दिल्ली की तरफ बात की जाए तो 18 तारीख को 21 ट्रेनें जानी थी। हालांकि उन ट्रेनों पर किसान रोक लगाने वाले हैं, क्योंकि किसानों ने आह्वान कर दिया कि हम रेल रोको आंदोलन करेंगे। अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिर किसान ऐसा कर क्यों रहे हैं, क्यों? लेकिन पहले पिछली हम एक बात जरूर करेंगे। 27 सितंबर को किसानों ने भारत बंद का आह्वान किया था। हालांकि उस दिन करनाल के किसानों का ये कहना था कि हम ट्रेनें किसी भी कीमत पर नहीं रोकेंगे, यानी कि रेल यात्रियों को कोई भी दिक्कत नहीं आने दी जाएगी। लेकिन उस दिन भी हमने देखा था करनाल रेलवे स्टेशन पर किस तरीके से स्वराज एक्सप्रेस रुक जाती है, जो कि मुंबई से चलकर आई थी और उसने आगे जम्मू जाना था। अब दूसरी बात यहाँ पर आती है कि आखिर ऐसा क्या होने वाला है 18 तारीख को कि किसानों ने यह आह्वान कर दिया। ऐसा क्यों किया है किसानों ने, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल जरूर है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि कल कुंडली बॉर्डर पर शुक्रवार शाम को संयुक्त किसान मोर्चा की एक बैठक होती है, जिसमें वहां के जो वरिष्ठ सदस्य हैं उस बैठक के बाद उन्होंने इस बात की साफ तौर पर जानकारी दे दी है। डॉक्टर दर्शन पाल उनका नाम है। उन्होंने इस बात की जानकारी दे दी है कि हम आने वाली 18 अक्टूबर को रेल रोको आंदोलन चलाएंगे, क्योंकि लखीमपुर खीरी में 3 अक्टूबर को जो कुछ घटना घटी 5 किसानों की उसमें मौत हो जाती है, जिसके बाद लगातार उनका ये कहना था कि गाड़ी चढ़ने की वजह से किसानों की मौत हुई है। हालांकि बहुत सारी वीडियोस भी सामने आई थी जो इस बात की पुष्टि करता है। हालांकि इस बात को लेकर किसानों का लगातार कहना यह है कि जो कृषि गृह राज्य मंत्री हैं लगातार, माफ कीजिएगा, जो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री हैं वो लगातार उनको बचाने की कोशिश, यानी कि जो अजय मिश्रा है और उनके बेटे आशीष मिश्रा को बचाने की कोशिश लगातार सरकार करती हुई नजर आ रही है। और सरकार का ये रवैया हमें बिल्कुल भी पसंद नहीं है, और कहीं ना कहीं सरकार पर दबाव बनाया जा सके इस वजह से 18 तारीख को सुबह 10 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक रेल रोको आंदोलन किसानों के द्वारा चलाया जाएगा। फिलहाल आप देख सकते हैं इस ट्रेन में यात्री सवार है और वो दिल्ली की तरफ से चलकर आए और आगे जाएंगे। लेकिन 18 तारीख को अगर आपने पहले से ही कोई शेड्यूल फिक्स किया हुआ है, अगर 18 तारीख को आपने घर से बाहर निकलना था और ट्रेन में यात्रा करनी थी, तो उस यात्रा से जरूर बचें, क्योंकि आपने देखा था कि 27 सितंबर को स्वराज एक्सप्रेस में जितने भी यहाँ पर लोग करनाल रेलवे स्टेशन पर इकट्ठा हो गए थे उनको यहाँ पर रुकना पड़ा था। शाम 4 बजे वो ट्रेन चलती है, लेकिन उस टाइम पीरियड के बीच में बच्चे काफ़ी ज़्यादा तंग थे क्योंकि काफ़ी गर्मी थी। हालांकि यहाँ पर गुरुद्वारों से लंगर तो पहुँच गया था, लेकिन बहुत ज़्यादा दिक्कत देखिए बच्चों को होती है, बुजुर्गों को होती है, जो लोग बीमार चल रहे होते हैं उनको भी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। और दूसरी तरफ आपको एक और बड़ी जानकारी ये देना चाहूँगी कि सुप्रीम कोर्ट ने भी लखीमपुर खीरी घटना पर एक बड़ी टिप्पणी की है। वो टिप्पणी ये है, उन्होंने ये कहा कि आखिर अब तक दोषियों की गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई, जो आरोपी हैं उनकी गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई, जिनके नाम लगातार सामने आ रहे हैं। हालांकि उन्होंने ये भी कहा है कि ऐसा ना कर यानी कि अब तक गिरफ्तारी यूपी प्रशासन द्वारा ना कर आखिर यूपी सरकार क्या दिखाना चाहती है। उनकी तरफ से ये बात भी कही गई है। किसानों का लगातार यही कहना है, उनकी ये मांग है 18 तारीख रेल रोको आंदोलन को लेकर उनका ये कहना है कि जो केंद्रीय राज्य मंत्री हैं आशीष मिश्रा, उनको बर्खास्त किया जाए और उसके साथ साथ उनके जो बेटे हैं आशीष मिश्रा
उनको भी गिरफ्तार किया जाए और जो अन्य आरोपी हैं उनके साथ साथ उनको भी जल्द गिरफ्तार किया जाए, क्योंकि सरकार अभी भी बात मानती हुई नजर नहीं आ रही है। पहले आपने देखा था कि लखीमपुर खीरी में जो किसान थे वो अंतिम संस्कार को लेकर ही राजी नहीं थे कि किसानों का अंतिम संस्कार तब तक नहीं किया जाएगा जब तक उन आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं होती, उनको दोषी करार नहीं किया जाता। लेकिन बाद में देखा था कि कुछ पैसों को लेकर समझौता जरूर हो जाता है सरकार के साथ, लेकिन फिलहाल उनका यही कहना है कि जो आरोपी हैं उनकी जल्द से जल्द यूपी प्रशासन गिरफ्तारी करे। आप सभी लोगों से मेरी यही अपील रहेगी कि जो भी लोग इस खबर को, इस वीडियो को देखने से साथ के साथ जरूर शेयर करें। और इस खबर को दिखाने के पीछे का मकसद हमारा सिर्फ और सिर्फ ये था कि 18 तारीख को रेल में यात्रा करने से खुद को आप भी बचाएं, औरों तक भी इस जानकारी को जरूर पहुंचाएं। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं महक शर्मा और इस वक्त आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं हरियाणा के करनाल से। दोस्तों, आपको एक बहुत ही बड़ी जानकारी देना चाहेंगे कि 18 अक्टूबर 2021 इस डेट को या तो कहीं लिख के रख लीजिए या फिर इसको याद कर लीजिए, क्योंकि ये एक बहुत ही जरूरी डेट है अगर आप रेल यात्री हैं तो। क्योंकि 18 तारीख को यानी कि इस 18 अक्टूबर को किसानों ने फिर से एक बड़ा आह्वान कर दिया है, एक कॉल कर दी है कि हम रेल रोको आंदोलन करेंगे। ये जो आप देख रहे हैं इस वक्त पटरी पर एक ट्रेन चलती हुई आपको नजर आ रही है। दिल्ली की तरफ से ये ट्रेन अंबाला जा रही है, लेकिन सोमवार को 18 तारीख सोमवार को आपको रेलवे स्टेशन पर कोई भी ट्रेन जाती हुई नजर नहीं आएगी। आप देख सकते हैं पश्चिम एक्सप्रेस है जो कि दिल्ली से अमृतसर की तरफ जाती है। और सबसे बड़ी बात जो हमने जानकारी जुटाई है वो जानकारी ये है कि सोमवार को यानी कि 18 तारीख को अगर हम करनाल से अंबाला की बात करें तो 19 ट्रेनें ऐसी हैं जो करनाल से अंबाला की तरफ जाती हैं, और करनाल से दिल्ली की तरफ बात की जाए तो 18 तारीख को 21 ट्रेनें जानी थी। हालांकि उन ट्रेनों पर किसान रोक लगाने वाले हैं, क्योंकि किसानों ने आह्वान कर दिया कि हम रेल रोको आंदोलन करेंगे। अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिर किसान ऐसा कर क्यों रहे हैं, लेकिन पहले पिछली हम एक बात जरूर करेंगे। 27 सितंबर को किसानों ने भारत बंद का आह्वान किया था। हालांकि उस दिन करनाल के किसानों का ये कहना था कि हम ट्रेनें किसी भी कीमत पर नहीं रोकेंगे, यानी कि रेल यात्रियों को कोई भी दिक्कत नहीं आने दी जाएगी। लेकिन उस दिन भी हमने देखा था करनाल रेलवे स्टेशन पर किस तरीके से स्वराज एक्सप्रेस रुक जाती है, जो कि मुंबई से चलकर आई थी और उसने आगे जम्मू जाना था। अब दूसरी बात यहाँ पर आती है कि आखिर ऐसा क्या होने वाला है 18 तारीख को कि किसानों ने यह आह्वान कर दिया। ऐसा क्यों किया है किसानों ने, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल जरूर है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि कल कुंडली बॉर्डर पर शुक्रवार शाम को संयुक्त किसान मोर्चा की एक बैठक होती है, जिसमें वहां के जो वरिष्ठ सदस्य हैं उस बैठक के बाद उन्होंने इस बात की साफ तौर पर जानकारी दे दी है। डॉक्टर दर्शन पाल उनका नाम है। उन्होंने इस बात की जानकारी दे दी है कि हम आने वाली 18 अक्टूबर को रेल रोको आंदोलन चलाएंगे, क्योंकि लखीमपुर खीरी में 3 अक्टूबर को जो कुछ घटना घटी 5 किसानों की उसमें मौत हो जाती है, जिसके बाद लगातार उनका ये कहना था कि गाड़ी चढ़ने की वजह से किसानों की मौत हुई है। हालांकि बहुत सारी वीडियोस भी सामने आई थी जो इस बात की पुष्टि करता है। हालांकि इस बात को लेकर किसानों का लगातार कहना यह है कि जो कृषि गृह राज्य मंत्री हैं लगातार, माफ कीजिएगा, जो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री हैं वो लगातार उनको बचाने की कोशिश, यानी कि जो अजय मिश्रा है और उनके बेटे आशीष मिश्रा को बचाने की कोशिश लगातार सरकार करती हुई नजर आ रही है। और सरकार का ये रवैया हमें बिल्कुल भी पसंद नहीं है और कहीं ना कहीं सरकार पर दबाव बनाया जा सके, इस वजह से 18 तारीख को सुबह 10 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक रेल रोको आंदोलन किसानों के द्वारा चलाया जाएगा। फिलहाल आप देख सकते हैं इस ट्रेन में यात्री सवार है और वो दिल्ली की तरफ से चलकर आए और आगे जाएंगे। लेकिन 18 तारीख को अगर आपने पहले से ही कोई शेड्यूल फिक्स किया हुआ है, अगर 18 तारीख को आपने घर से बाहर निकलना था और ट्रेन में यात्रा करनी थी, तो उस यात्रा से जरूर बचें, क्योंकि आपने देखा था कि 27 सितंबर को स्वराज एक्सप्रेस में जितने भी यहाँ पर लोग करनाल रेलवे स्टेशन पर इकट्ठा हो गए थे उनको यहाँ पर रुकना पड़ा था। शाम 4 बजे वो ट्रेन चलती है, लेकिन उस टाइम पीरियड के बीच में बच्चे काफी ज्यादा तंग थे क्योंकि काफी गर्मी थी। हालांकि यहाँ पर गुरुद्वारों से लंगर तो पहुंच
पहुंच गया था, लेकिन बहुत ज़्यादा दिक्कत देखिए बच्चों को होती है, बुजुर्गों को होती है, जो लोग बीमार चल रहे होते हैं उनको भी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। और दूसरी तरफ आपको एक और बड़ी जानकारी ये देना चाहूँगी कि सुप्रीम कोर्ट ने भी लखीमपुर खीरी घटना पर एक बड़ी टिप्पणी की है। वो टिप्पणी ये है, उन्होंने ये कहा कि आखिर अब तक दोषियों की गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई, जो आरोपी हैं उनकी गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई, जिनके नाम लगातार सामने आ रहे हैं। हालांकि उन्होंने ये भी कहा है कि ऐसा ना कर यानी कि अब तक गिरफ्तारी यूपी प्रशासन द्वारा ना कर आखिर यूपी सरकार क्या दिखाना चाहती है। उनकी तरफ से ये बात भी कही गई है, किसानों का लगातार यही कहना है, उनकी ये मांग है 18 तारीख रेल रोको आंदोलन को लेकर उनका ये कहना है कि जो केंद्रीय राज्य मंत्री हैं आशीष मिश्रा, उनको बर्खास्त किया जाए और उसके साथ साथ उनके जो बेटे हैं आशीष मिश्रा उनको भी गिरफ्तार किया जाए और जो अन्य आरोपी हैं उनके साथ साथ उनको भी जल्द गिरफ्तार किया जाए, क्योंकि सरकार अभी भी बात मानती हुई नजर नहीं आ रही है। पहले आपने देखा था कि लखीमपुर खीरी में जो किसान थे वो अंतिम संस्कार को लेकर ही राजी नहीं थे कि किसानों का अंतिम संस्कार तब तक नहीं किया जाएगा जब तक उन आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं होती, उनको दोषी करार नहीं किया जाता। लेकिन बाद में देखा था कि कुछ पैसों को लेकर समझौता जरूर हो जाता है सरकार के साथ, लेकिन फिलहाल उनका यही कहना है कि जो आरोपी हैं उनकी जल्द से जल्द यूपी प्रशासन गिरफ्तारी करे। आप सभी लोगों से मेरी यही अपील रहेगी कि जो भी लोग इस खबर को, इस वीडियो को देखने से साथ के साथ जरूर शेयर करें। और इस खबर को दिखाने के पीछे का मकसद हमारा सिर्फ और सिर्फ ये था कि 18 तारीख को रेल में यात्रा करने से खुद को आप भी बचाएं, औरों तक भी इस जानकारी को जरूर पहुंचाएं। धन्यवाद। अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।